रोहिणी जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्यार भरी शायरी। तो चलिए रोहिणी जी, आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। हर पन्ने को पलट कर देख लिया, तेरे सिवा किसी का जिक्र नहीं। हर पन्ने को पलट कर देख लिया, तेरे सिवा किसी का जिक्र नहीं। पन्ने पन्ने पर लिखा है हम तुम्हारे हैं। पन्ने पन्ने पर लिखा है हम तुम्हारे हैं, पर तुम्हें हमारी कोई फिक्र नहीं। पर तुम्हें हमारी कोई फिक्र नहीं।